कीजिए ओके। दोस्तों, जैसा कि मैं डॉक्टर रवि कुमार, नाम बताने की ज़रूरत नहीं है और ये मोहताज भी नहीं है। दोस्तों, एक वीडियो मैंने देखा था, एक दाढ़ी वाले स्वामी साधु बता रहे थे कि आप प्याज को गैस वही गैस जो एलपीजी गैस आता है, उस खुले गैस पर प्याज को डाल दो। वो जो पक जाएंगे तो उस पके हुए प्याज को निकाल कर, छील कर, उसको चटनी बनाकर शहद के साथ खाओ तो आपका खांसी, बलगम, फेफड़ा, गले को ठीक कर देगा। नहीं दोस्तों, ये जहर है, क्योंकि आप जानते हैं भली बात ही कि एलपीजी गैस बहुत ख़तरनाक होता है दोस्तों। और उस खुले गैस में आप प्याज पकाओगे और प्याज पकेगा तो उस गैस का केमिकल उस प्याज के अंदर ऑब्जर्व हो जाता है और उसको निकालने के बाद जब पीसेंगे तो ऑब्जर्व हुआ गैस केमिकल आपके शरीर में जाएगा। तो क्या दोस्तों आपको ये खांसी, बलगम, फेफड़ा, गला ठीक करेगा? नहीं, कभी भी नहीं। दोस्तों, आपने उसके वीडियो को 10,000 लोगों ने लाइक किया है, 10,000 लोगों ने कमेंट किया है, सब्सक्राइब किया है, शेयर किया है। दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं कि ऐसे गलत नुस्खा बताए हुए चीज़ों को आप बाइकआउट करें और जो सही नुस्खा बताता है उसको आप सपोर्ट करें। दोस्तों, जय हिंद। मैं डॉक्टर रवि कुमार, जय हिंद। ओके।